एक घने जंगल में एक तेज तर्रार शिकारी कुत्ता और चतुर खरगोश रहते थे। कुत्ता हमेशा खरगोश का पीछा करता, लेकिन हर बार खरगोश अपनी चालाकी से बच निकलता। कुत्ते की फुर्ती कमाल की थी, लेकिन खरगोश की बुद्धिमानी उससे भी तेज थी। शिकारी ने कुत्ते को सख्त आदेश दिया कि वह इस बार खरगोश को हर हाल में पकड़ कर लाए। कुत्ते ने तय कर लिया कि अब की बार वह खरगोश को भागने नहीं देगा। एक दिन जब खरगोश जंगल में अपने भोजन की तलाश में निकला, तभी कुत्ते ने उसे देख लिया और पूरी रफ्तार से उसके पीछे दौड़ा। खरगोश भी तेज भागा, लेकिन कुत्ता उसके बहुत करीब आ गया था। खरगोश समझ गया कि अब दौड़ने से काम नहीं चलेगा, उसे अपनी चतुराई से बचना होगा। उसने सामने एक गड्ढा देखा और बिना रुके उसमें कूद गया। कुत्ता अचानक रुका और गड्ढे में झांकने लगा, लेकिन खरगोश वहां नहीं था। दरअसल गड्ढे के अंदर एक सुरंग थी, जिससे होकर खरगोश दूसरी ओर निकल गया। कुत्ते ने बहुत कोशिश की, लेकिन वह अंदर नहीं जा सका। वह वहीं बैठकर इंतजार करता रहा, लेकिन खरगोश तो बहुत दूर निकल चुका था। कुत्ता हारकर शिकारी के पास वापस चला गया। इस तरह खरगोश ने अपनी बुद्धिमानी से खुद को बचा लिया और यह साबित कर दिया कि ताकत से ज्यादा चतुराई मायने रखती है।